Hello students, in earlier video we have learnt about integers, natural numbers and whole numbers. So today we will learn about operation on positive and negative numbers. Fundamentally there are four type of operation on integers. First is addition, second is subtraction, third is multiplication, fourth is division. So very first operation is addition. So look at the very first example. If we add positive in positive, the result will always be positive. So if we add 5 in 3, the result will be 8. If we add negative in the negative integer, the result will always be negative. So there is an example. If we add minus 5 in minus 3, the result will be minus 8. If we add positive in negative integer or negative in positive integer, the result will be calculated like that. We have to use the larger number and its sign, and then we have to subtract. So which is the larger number over here? Minus 5 is larger number, so we have to subtract 3 from 5. The result will be 2, and we will use the sign of the larger number, that is the minus 5. So it will be calculated like that. Now the second operation is subtraction. If we subtract a positive integer from the negative integer, the result will always be negative. So there is an example. If we subtract plus 3 from minus 5, the result will be calculated like that. So first we have to change the sign. कैसे करेंगे हम sign change? यहाँ पे minus 3 bracket में ले लेंगे और उसका sign हम plus में change कर देंगे. So we have seen over here, if we add two negative integers, the result will always be negative. We have to add these two values and then we have to use the sign of these two values. अब हम इसको number line पे देखेंगे. minus 3 को हम कैसे represent करेंगे number line पे? Left side पे, because ये negative integer है. minus 5 को भी हम left side में represent करेंगे. अगर दो नेगेटिव वैल्यूज हैं तो उनका एडिशन क्या होगा? ऑलवेज बी नेगेटिव. अब हम देखेंगे यहां पे, इफ वी सब्ट्रैक्ट नेगेटिव फ्रॉम द पॉजिटिव, द रिजल्ट विल ऑलवेज बी पॉजिटिव. यहां पे एग्जांपल में देखेंगे हम, माइनस 3 को हम 5 में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या होगा? माइनस 5, माइनस और माइनस क्या हो जाएंगे? प्लस. ये साइन चेंज हो जाएगा दोनों का. दोनों को हम क्या करेंगे यहां पे? मल्टीप्लाई कर देंगे. माइनस और माइनस मल्टीप्लिकेशन क्या होता है? प्लस. इफ वी ऐड टू पॉजिटिव इंटीजर्स, द रिजल्ट विल ऑलवेज बी पॉजिटिव. यहां पे हम देख चुके हैं, ठीक है. नाउ वी विल सी द थर्ड ऑपरेशन, दैट इज इफ वी सब्ट्रैक्ट ए नेगेटिव इंटीजर फ्रॉम नेगेटिव इंटीजर, द रिजल्ट विल बी कैलकुलेटेड लाइक दैट. नेगेटिव प्लस पॉजिटिव. यहां पे हम देख रहे हैं कैसे कैलकुलेट होगा ये. वी हैव टू यूज द साइन ऑफ लार्जर नंबर एंड देन वी हैव टू सब्ट्रैक्ट. तो यहां पे क्या है लार्जर नंबर? माइनस 5. तो रिजल्ट में हमेशा माइनस आएगा, और ये माइनस माइनस क्या हो जाएंगे? दोनों प्लस हो जाएंगे. तो हम यहां पे ऑलरेडी देख चुके हैं, अगर हम किसी नेगेटिव में पॉजिटिव जोड़ते हैं तो क्या होगा? यहां पे लार्जर नंबर का साइन यूज करना है और उसको सब्ट्रैक्ट कर देना है. तो यहां पे भी हम ऐसा ही करेंगे. तो यहां पे माइनस 5 प्लस 3 क्या होगा? माइनस 2. नाउ वी विल सी द थर्ड ऑपरेशन, दैट इज मल्टीप्लीकेशन. इफ यू मल्टीप्लाई पॉजिटिव इंटू पॉजिटिव, द रिजल्ट विल बी पॉजिटिव. If we multiply negative into negative, the result will be positive. In both the cases, the result will be positive. And if we multiply negative into positive or positive into negative, the result will always be negative. So in these two operations, the result will be negative. So you have to keep in mind these signs. Plus into plus equals to plus. माइनस को हम माइनस में मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस आएगा, प्लस को हम प्लस में मल्टीप्लाई करेंगे तो
प्लस आएगा, जहां पर भी सिमिलर साइंस है वहां पे जो ऑपरेशंस का रिजल्ट रहेगा वो क्या रहेगा, प्लस रहेगा, और जहां पे भी मल्टीप्लीकेशन के साइन डिफर करते हैं, अगर माइनस के साथ प्लस है या प्लस के साथ माइनस है तो रिजल्ट हमेशा नेगेटिव रहेगा। इसी तरह से वी विल सी इन द डिवीजन, डिवीजन में भी जो मल्टीप्लीकेशन के साइंस हैं वही यूज होंगे। तो यहां पे हम देख रहे हैं अगर हम 15 में 3 को डिवाइड करेंगे तो क्या रिजल्ट रहेगा, 5, पॉजिटिव साइन है यहां पे। सिमिलरली यहां पे हम नेगेटिव और नेगेटिव का डिवीजन देख रहे हैं तो उसमें भी प्लस साइन है। अगर साइन डिफर करते हैं पहली डिजिट में और दूसरी में तो क्या होगा, रिजल्ट हमेशा नेगेटिव में रहेगा। यहां पे भी डिफर कर रहे हैं तो रिजल्ट हमेशा नेगेटिव में रहेगा।